राइट में सोनम जी राइट में अंदर सोनम लुक यहाँ सोनम मैं यहाँ पे मैं यहाँ पे It's a veil. Thank you so much. Philip Tracy's. It's a veil. Another ghanta? A ghanta? It's not. It's very easy. एक्साइटेड होते हैं मुझे बहुत ही अच्छा लगता है जब स्टाइल और फैशन को कोई अवार्ड्स मिलते हैं मैं बहुत बहुत ही खुश हूँ बहुत ही इज्जत मिली है लोगों को बहुत पसंद आई है और इट्स अ फेदर इन माय कैप मैं एक्चुअली जोया फैक्टर के लिए शूटिंग कर रही हूँ First Valentine's Day after marriage, and I'm not with my husband, unfortunately. No. The Zoya factor. Right, sir. Right, sir. Then right, sir. Right, sir. Right, right. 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 Well, it's all about being stylish tonight and being fashionable. So this is what Anisha Jain, who styles me, has put on me. And yeah, I'm feeling cool. I'm having fun. It's fun being at these places because you meet all your friends, you meet people that you've worked with. And, you know, Filmfare is very prestigious. It's always a pleasure to be here. It's always a pleasure to participate. And yeah, it's fun. वी आर यूजली वेरी स्पॉन्टेनियस मी एंड मीरा हम लोगों को लास्ट मिनट जो भी करने का मन करता है हम वही करते हैं आई मीन देयर इज ऑल ऑब्वियसली किड्स एंड वी हैव टू मेक श्योर दैट दे आर प्रायोरिटी सो आई डोंट नो देयर नो प्लान्स वी विल सी व्हाट वी वांट टू डू आई एम हैविंग अ ग्रेट टाइम आई थिंक कबीर सिंह इज अ वेरी स्पेशल फिल्म अर्जुन रेड्डी वॉज एन अमेजिंग फिल्म And it's you know it's very stressful making a remake of a film that has been loved so much. बहुत ही iconic film है. बहुत मज़ा आ रहा है. बहुत challenging role है. And I'm really excited to share it with people. We're done with 70% of the film. It's out on the 21st of June. So we're all super excited. Thank you. Very, very exciting. I think it's nice to recognize fashion and style
especially I think in the film world, I think when it comes to fashion and film, I think fashion is a very important part of film. So it's nice to recognize that. And of course, red carpet ke liye, I think the kind of effort that we put in, it's nice to be recognized for that. And especially I think for women, I think we love dressing up, you know, we love getting ready. And when you get acknowledged for that, it's always a nice feeling. Thank you. It's just fun. It's a Lebanese designer, and I just wanted to wear something that was bright and fun and colorful, and that's it. I think to watch the movie and Gully Boy, and my parents are going to be in town, so I think spend the day with my parents. Right now I can't say anything. I can just say that we've already started prep. In fact, since yesterday we've started prep, and we start filming next month. That's all I can tell you for now. I think जो भी rules हैं वो जो मैं खुद follow करती थी अपने लिए मैं चाहती हूँ कि वो भी follow करें not out of this thing but I think more out of discipline because I think the more successful you get and the more busy you get you tend to forget taking care of yourself and so I think for me it's important you know to get enough sleep to eat well so it's for all the right reasons thank you थैंक यू ठीक आप कैसे हो एक्साइटिंग है क्योंकि यू नो आई थिंक एवरीवन मेक्स द एफर्ट टू ड्रेस अप फॉर टुनाइट इट इज स्पेशल फिल्म फेयर वैसे भी स्पेशल है फिल्म फेयर वैसे भी स्पेशल है और आज की रात तो सब ज़्यादा ही सच दच के आते हैं आई थिंक द स्टाइल क्वोशंट इज़ वेरी वेरी हाई सो इट्स नाइस द डिज़ाइनर स्वा और डिफरेंट है मतलब मेरे स्टाइल के इर्द गिर्द है आई लाइक मिनिमलिस्टिक स्टाफ आई लाइक ब्लैक अलॉट और आई जस्ट थिंक इट्स क्लासिक नहीं आई होप सिद्धार्थ कुछ कर रहे हों मेरे लिए नहीं NTR 22nd February को रिलीज हो रही है पार्ट टू एंड आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू दैट पहले पार्ट के लिए मुझे काफ़ी प्रेज मिला है आई होप द सेकेंड पार्ट इज एंजॉयड बाई एवरी वन या थैंक यू जल्दी कर लो ओके ऐसे पहले अंदर से
अंदर धड़ाधड़ अवार्ड्स पे अवार्ड्स बच रहे हैं, काफ़ी फास्ट हो रही है प्रोसीडिंग्स एंड फैशनेबल पीपल आर बीइंग अवार्डेड. ऐसे मौक़ों पे मैं ज़्यादा नर्वस होती हूँ क्योंकि फैशन पे हमेशा इतनी स्क्रूटनी रहती है, क्या पहना है, मेकअप कैसा है, नाखून कैसे हैं वगैरह वगैरह. थैंक यू. ब्लैक इज़ स्टेपल, आई थिंक फैशनेबल होता है ब्लैक. आई एम वेयरिंग ज़ारा उम्री का एंड एम्बेलिशमेंट है, थोड़ा सा नेट है, ग्लैमरस. अब मुझे जाने दो. क्यों? पंजा जी राइट राइट जी यहाँ पे हाँ राइट में डन. पंजा जी यहाँ पे मैम, राइट में मैम आपके सामने बिल्कुल. मैम यहाँ पे मैम आपके सामने. वेट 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 नाम लिखा मैम. पंजा जी मैम आपके सामने राइट. पंजा जी वन मोर चलो. हम अभी से बहुत एक्साइटेड हैं क्योंकि यू गेट टू ड्रेस अप, यू गेट टू लुक गुड, सो दैट्स ऑलवेज एक्साइटिंग. एंड ऑब्वियसली यू सी इन टू द कैमरा. ओके सॉरी, लेट्स गो अगेन. मैं बहुत एक्साइटेड हूँ क्योंकि आई ऑलवेज गेट टू ड्रेस अप व्हेन आई कम फॉर दिस काइंड ऑफ इवेंट्स एंड दैट्स समथिंग आई लव. एंड ऑल्सो आई एम गोना गेट टू सी हु ऑल इज विनिंग अवार्ड्स टुनाइट, सो दैट्स एक्साइटिंग. मैं अपने कैरेक्टर के बारे में ज़्यादा नहीं बता सकती क्योंकि दैट्स स्टिल गेटिंग डेवलप बिकॉज यू नो इन Z5 इट्स नॉट लाइक ऑन नेटफ्लिक्स वेयर यू कैन बिंज वॉच. सो वी हैव एपिसोड्स कमिंग आउट ईच वीक. सो इफ आई टेल यू अबाउट माय कैरेक्टर नाउ यू जस्ट इट्स जस्ट स्पॉइलर अलर्ट. I have no planning. I don't think I'm going to celebrate Valentine's Day. Gee, I'm single. Yeah. Unfortunately. I just wish everyone who is watching that if they are in a relationship or if they love someone, that they get to spend Valentine's Day together with the person they love and just spend time, man. That's all that is. Thank you very much. Well, it was a lovely, pleasant surprise. It's the trailblazer of the year. So I think it feels wonderful. जब पहले तो we used to look forward to film fair कि हमें best actress का award मिलने का मौका मिलता था. Now I've got a style and glamour award from film fair. So just would like to thank them so much for appreciating my style. Thank you. I'm look here. One more straight up here. Where bhai aa jao. Bhai aise chalu karo. Samne ek. Samne ek. Yeah.
want to see what everyone's wearing. I'm not used to wearing such jazzy clothes. I'm usually a black shirt, black pant kind of guy. So, looking forward to seeing what everyone's wearing. Yeah, lots of fun, lots of exciting looks, I think, because it's glamour and style. And yeah, just a good evening. Yeah. जी नोटबुक हमने इसलिए एक ही भरा है, दोनों साथ में भरा है, तो ट्रेलर ये हफ्ते इंशाल्लाह आ जाएगा. तो वी डोंट नो व्हाट वी कैन से, वी नॉट अलाउड टू से मच राइट नाउ, बट वेरी एक्साइटेड एंड लुकिंग फॉरवर्ड टू यू गाइस सी द ट्रेलर. वेरी एक्साइटेड एंड होपिंग दैट एवरीबडी लव्स द ट्रेलर बिकॉज इट्स आवर डेब्यू एंड बहुत एक्साइटमेंट नर्वसनेस है, लेकिन इट्स अ गुड जर्नी, इट्स अ हैप्पी स्पेस. ये एक रोमांटिक कॉमेडी है, ज़्यादा रोमांस है और जो यूजुअली एसकेएफ फिल्म से एक्सपेक्टेड है उससे थोड़ा हटके. इतने ज़्यादा बॉडी शॉट्स नहीं है और हाँ या एंड आई आल्सो फील कि हमारे जो किरदार हैं जो हम लोग प्ले कर रहे हैं वो हम दोनों से पर्सनली काफ़ी मेच्योर हैं. बिल्कुल ऑपोजिट, बिल्कुल ऑपोजिट. सो दैट वाज फन एक्चुअली, दैट्स अ गुड थिंग टू प्रिपेयर फॉर सच अ रोल वेयर इट्स नॉट लाइक यू. दैट इज़ वन थिंग दैट आई कैन टेल यू दैट हाँ, हम दोनों फिल्म में काफ़ी मेच्योर हैं जो हम पर्सनली नहीं हैं. तो या बहुत हर चीज़ को लेके टिप्स दिए उन्होंने और पूरी पिक्चर को सुपरवाइज किया उन्होंने, स्क्रिप्ट लेवल से लेकर हमारी परफॉर्मेंसेस को लेकर बहुत कुछ. आई मीन बट आई थिंक आई थिंक सलमान सर एडवाइस इज मोर अबाउट बीइंग अ रिस्पेक्टफुल एंड अ गुड ह्यूमन बीइंग. यू विल सेल्डम फाइंड हिम टॉक अबाउट एक्टिंग एंड ऑल दैट. यू ही विल ऑलवेज से कि सबकी इज्जत करो, बड़ों का आदर करो और अच्छा काम करो, वर्क हार्ड, लॉयल्टी, रिस्पेक्ट, ये सब सिखाया. अनाउंसमेंट डे ऑफ व्हाट द रिलीज डेट इज आउट. हो गया ना 29 मार्च. हो गया. थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू. कौन है ये? हां जो अंदर है वो बाहर डेफिनेटली होना चाहिए. यू शुड ब्रिंग योर ओन स्टाइल टू द टेबल, वॉट एवर यू कंफर्टेबल इन एंड बी एबल टू शो योर ट्रू सेल्फ. दैट इज़ वॉट स्टाइल इज एंड दैट
being your true self is what style is to me, and that's the most important. It's not horror. Yeah, I thought I'll do something different this year, so thank you. So a film, a short film of mine called Joyride, released on Voot on the 8th of Feb. I have a Tamil film coming up called Kadalam Kondan. As of right now, I have those to share, but hopefully through the year goes by, I should be able to share more. Yeah. Every day is the day of love, so why not celebrate it every day? Yes. Thank you. Yes. Hi. It's a star. It's a star now. Sorry. Here again. Awards 2019, and yes, as we all know, that Bollywood actors always put their most fashionable foot forward towards this award ceremony, so I'm really delighted to be here, and it's a privilege, so I can't thank Filmfare enough. Glamorous or stylish dikhna mere liye nahi, but I believe ki sabhi actors ke bahut hi zyada zaruri hai, because it's a part and parcel of our profession aur is karke. Are you
बहुत ज़्यादा उत्साहित हूँ और स्पेशली वर्किंग विद जॉन. मैं उनके साथ फर्स्ट टाइम आई बी वर्किंग विद जॉन अब्राहम एंड स्पेशली वर्किंग विद माई फेवरेट डायरेक्टर अनीस बज़मी इज़ अ ट्रीट ऑल टुगेदर. सो आई रियली कांट वेट टू गो बैक टू लंदन. इन फैक्ट हमारी मूवी की शूटिंग अभी ही स्टार्ट होने वाली है आफ्टर टू डेज. वैलेंटाइंस डे स्पेशली आज जैसे हग डे है तो आई लाइक टू गिव हग टू ऑल द मेम्बर्स ऑफ मीडिया एंड टुमारोज किस डे. तो मैंने आज ऑलरेडी किस दे चुका है और कल वैलेंटाइंस डे है तो सभी व्यूअर्स को आई लाइक टू विश अ वेरी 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 हैप्पी वैलेंटाइंस डे. थैंक यू सो मच. I need to get backstage, guys. हाँ आज मैं बहुत एक्साइटेड हूँ. पहली बार फिल्म फेयर ग्लैमर ऑल स्टाइल अवार्ड्स को मैं होस्ट कर रही हूँ. सो इट्स अ बिग नाइट. आई एम वेरी एक्साइटेड टू बी हियर. स्क्रिप्ट थोड़ा सा नॉटी है जितना होना चाहिए. मस्ती भरा है और बहुत सारे अच्छे विनर्स हैं आज. तो ऑफ कोर्स फिल्म फेयर है तो इससे कोई ग्लैमरस चीज़ हो ही नहीं सकती. एक्चुअली अनाउंसमेंट्स मैं नहीं, कोई और करेगा, लेकिन उसका जो बिल्डअप है और जो बाकी सारी गपशप है वो मुझसे ही होगी. बट येस एक्चुअली आई एम वेरी ऑनर्ड टू बी अनाउंसिंग वन स्पेशल अवार्ड टुनाइट एंड दैट इज विद ब्यूटीफुल काजोल एंड दैट विल बी वंडरफुल. ओह इसके अलावा द आइकॉनिक रेखा जी, आई गेट टू अनाउंस हर अवार्ड इज वेल विच इज वेरी स्पेशल. मैं रेखा जी की बहुत बड़ी फैन हूँ एंड इट्स अ ह्यूज ऑनर. वेल टुनाइट कहते हैं इंग्लिश में गो बिग और गो होम. तो दिस इज़ फुल्ली ब्लिंगड एंड क्रिस्टल. आई थिंक दिस इज़ एटलीस्ट 4 kilos दिस गाउन वेज टुडे. बहुत ज़्यादा भारी है. इट्स बाय स्वप्निल शिंदे एंड मुझे बस लगा कि आज ग्लैमर स्टाइल अवार्ड्स है तो फुल्ली ग्लैमरस बन के आना चाहिए. थैंक यू. आई थिंक वी सी द बेस्ट इन एवरी वन और सबका फैशन स्टेटमेंट बाहर निकल के आता है. इट्स एक्साइटिंग टाइम्स एंड 2019 हैज जस्ट बिगन सो आई एम वेरी हैप्पी जो चीज़ें हो रही हैं. जी एक्चुअली मेरी स्टाइलिस्ट अनीशा गांधी ने पूरा स्टिच करवाया तो इट्स ऑल हैंडमेड. नहीं बिल्कुल नहीं यार, इतनी सारी डेटें मैं ऑलरेडी हैं तो आई कांट. हाँ मतलब जनरली साल में सो आई कांट. थैंक यू. थैंक यू. कितना अच्छा लग रहा है आज अरुण सामने बैठे हुए एकदम सामने. हाँ
अब तभी आप देख सकते हो कितना एक्साइटमेंट है यहाँ पे, चिल्लम चिली हो रही है। हाँ अरुण सामने बैठे हुए हैं, इसलिए गुरमीत इज वेयरिंग द कलर ऑफ द मंथ, वैलेंटाइंस डे है इस महीने, तो ही इज वेयरिंग रेड एंड आई एम वेयरिंग अ लैवेंडर। और हम लोग बहुत एक्साइटेड है डेफिनेटली, बिकॉज विद ईच ईयर हम लोग काफ़ी मेहनत भी कर रहे हैं विद स्टाइल एंड फैशन, सो डेफिनेटली वी आर वेरी एक्साइटेड। देखिए 14th को वैलेंटाइंस डे है, 15th को हमारी एनिवर्सरी है, हाँ 22nd को मेरा बर्थडे है, तो ये हाँ मतलब फेब मतलब बहुत दिल के करीब है, तो ये सेलिब्रेशन चालू हो चुका है। अभी सरप्राइज है 14th के लिए, 15th के लिए, 22nd के लिए, अब धमाल होने वाला है। 14th आने तो देखो फिर, हाँ सरप्राइज सोचा है तो बता दो मुझे आज, नहीं आप बता दो सरप्राइज सोचा तो अभी बता दे। वेरी गुड यार, आप भी बता रही हूँ, मतलब अभी बता रही हूँ, अरे मैं नहीं बता रही हूँ। वेल आई एम वेयरिंग सुनील मेहरा, और देख सकते हो वैलेंटाइंस डे आने वाला है, तो रेड कलर बहुत दिल के करीब होता है, तो पहन चुका हूँ रेड, और डेबी का इसमें बहुत बड़ा हाथ है हमेशा की तरह। मेरा कोई हाथ नहीं है, इज जस्ट वेयरिंग वॉट एवर ही वॉन्टेड टू वेयर, एंड आई एम वेयरिंग निकिता टंडन एंड आई एम वेयरिंग अ वेरी लाइट ब्यूटीफुल लैवेंडर कलर एंड आई एम जस्ट लविंग इट। थैंक यू। स्टार्ट तो होने दे मेरे भाई, स्टार्ट तो होने दे। अच्छा हाँ हाँ हाँ, सभी सभी है। थैंक यू। हेलो हेलो, हाउ आर यू बाबा, हाउ आर यू डूइंग? Style statements. Thank you. It's a Rocky S design and jewelry from Farah Khan Ali. Yes, and what I like about your dress is that it's very simple, very like it, you know, like simple yet very stylish, I would say. It's like not revealing but yet revealing, if you understand what I mean to say. Yeah? Just love myself a little bit more. I don't know, do you have any special plan? Ab shaadi shuda ho kya? Nahi, abhi tak nahi. Girlfriend hai? No? Sorry, I'm interfering in your personal space. जी मेरे दो साउथ मूवीज आने वाला है जी, पेरिस पेरिस तमिल में और बटरफ्लाई कनाडा में। हाँ नहीं नहीं नहीं, क्वीन का रीमेक है जी, तो मैं लीसा हेडन का रोल पोर्ट्रे कर रही हूँ जी, तमिल और कनाडा में। और मेरे तीन वेब सीरीज़ भी आने वाला है, एक नेटफ्लिक्स पे, एक अमेजोन प्राइम पे और एक ऑल्ट बालाजी में। सो यस आई एम वेरी एक्साइटेड फॉर दैट एंड अनदर बॉलीवुड सॉन्ग एज वेल। यस सो थैंक यू, थैंक यू, टेक केयर एंड हैव अ ग्रेट वैलेंटाइंस डे। सो गुड, या लव इट, या
Mine's by a friend of mine called Shimul Doshi. He's made this, so he gifted it to me with a poster release that we had yesterday. So he was very happy and he gifted me this suit. Mine is Who Wore What When, and I love it. I think they really understand my style, and yeah, so I love their outfits. Yeah, I've been styling them before. Sorry. Valentine's Day. We'll probably be working. We'll be working together. Working. I mean, yeah, working is celebrating if you love what you do. Yeah. Today's? Yeah. Heart day. Heart day. Today's it's heart day. Day. Achha, hug day. Hug day. Today's hug day. Yeah. So celebrating hug day. Yeah. That is it. Thank you. Okay, what's Valentine's wish? My wish, or should I just wish them? Yeah, okay. So, just want to wish all of you a very, very happy Valentine's Day. If you're... Hi, okay, yeah. So, wishing all of you a very, very happy Valentine's Day. Give more love than you get. Happy Valentine's Day. Oh, wow, that's pretty deep. Wow, that's pretty deep. Thank you so much. Obviously, and I think it's going to be a fun-filled evening. Let's see who all the winners are going to be. Well, it's a beautiful dress. As you know, I love black and white color. So instead of wearing black, I'm wearing white today. And of course, this dress is a bit dressy because it's all about glamour. Thank you so much. I just don't want to spend it. Aapki awaaz hi nahi aa rahi hai. What are we expecting tonight? I think a night full of glamour and style, and this doesn't happen. It happens once a year. So looking forward to meeting everybody and celebrating more style and fashion. Yeah, I think we're all here to celebrate each other and of course fashion. So we're all here to be together and you know just to be able to see trend kya hai, glamour kya hai, fashion kya hai. So yeah, we're really looking forward to the evening. We're also coming after 2 years, so looking forward. Thank you. Thank you. Sorry. Kya hal chal hai? Isme nahi nazar aaya kya? अरे हम दोनों चर्चे आई थिंक हमारा ये ट्यूनिंग अच्छी रहती है हमेशा बचपन से ऐसी रहा है साल अच्छा तो अच्छा ही जाता है साथ में एक साल आई डोंट नो आई थिंक जिंदगी अच्छी है एक साथ सो या व्हाट वाज द ईयर इट वाज लाइफ आई थिंक या या ओ नहीं नहीं यार नो आई थिंक हम चाहते हैं एक दूसरे की पॉपुलैरिटी जल्दी या एक दूसरे की खुशी में अपनी खुशी होती है यार वैलेंटाइन डे पे सबके सब एक साथ होके नीति की शादी पे जा रहे हैं कोई को नीति मोहन वेडिंग हैदराबाद में तो यार वहां पर प्यार बरसेगा सब जगह से इट्स अ वैलेंटाइन वेडिंग लो यार कमाल है ये तो होता रहता है या क्या तुम्हारा 2000
ऑफकोर्स हाँ 2019 में आई एम शूटिंग फॉर बाला एंड ड्रीम गर्ल अभी ख़त्म की है मैंने, तो ये दो हैं जो मैं शूट कर रहा हूँ, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट्स हैं दोनों। सो 2019 में इन कपल ऑफ वीक्स लुका छुपी इज रिलीजिंग एंड देन आफ्टर दैट आई विल बी इन जवरिया जोड़ी। या wearing Amit Agarwal and I'm wearing Shantanu Nikhil. पहला फिल्म फेयर ग्लैमर एंड स्टाइल अवार्ड्स है, तो मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ और बहुत समय के बाद मुझे टाइम मिला कि मैं आऊँ और अटेंड कर पाऊँ, तो आई एम रियली हैप्पी टू बी हियर। आई एम वेयरिंग जूलियन मैकडोनल्ड एंड आई हैव बीन स्टाइल्ड बाय मोहित, सो हाँ अच्छा लगा। आई थिंक ये पहली बार ऐसा हुआ है 10 साल में कि वो होंगे नहीं यहाँ पे, वो मायामी में है, तो ख़राब लग रहा है मुझे, लेकिन हम प्यार को हर रोज़ सेलिब्रेट करते हैं, हम वैलेंटाइंस डे के इंतज़ार में। हाँ हर रोज़ 1 मिलियन इंक्रीज़ हो जाता है, तो मैं काफ़ी वैसे सरप्राइज भी हूँ, लेकिन बहुत गर्व भी महसूस कर रही हूँ कि एक और टैलेंट है मेरे पति में और एक अच्छा टैलेंट है, तो आई फील वेरी प्राउड। अरे पता नहीं, अभी म्यूज़िक कंपनी शुरू की है उन्होंने, तो लेट्स सी व्हाट ही डज। क्या मैं फोटो डाल रहा हूँ, हाँ भेज दे भेज दे। हाँ जी अरे बहुत अच्छा लगता है, मैं तो बहुत बड़ा फ़ैन रहा हूँ इनका, तो जब इन्होंने अभी डायलॉग बोला मेरे लिए बहुत बड़े ऑनर की बात है, एंड शी इज़ ऑलवेज बीन वेरी सपोर्टिव एंड एनकरेजिंग, तो बहुत अच्छा लग रहा है, जितना प्यार मिल रहा है बहुत अच्छा लग रहा है। तो जोश हाई है सर। हाँ जी थैंक यू। Thank you.
अच्छा लगता है हमेशा फिल्म फेयर एक मतलब फिल्म इंडस्ट्री के लिए परिवार की तरह है एंड जब भी इनका एक इवेंट होता है तो अच्छा ही लगता है आके सबको मिलना और ये सेलिब्रेशन का पार्ट होना तो अच्छी बात है और मैं बहुत खुश हूँ कि इसका हिस्सा बन पा रहा हूँ। हाँ जी देखिए मुझे स्टाइल के बारे में ज़्यादा ज्ञान नहीं है, मेरी स्टाइलिस्ट हैं अमनदीप कौर, उन्होंने ये गौरव गुप्ता का सूट है वो पहनवाया है, मैं पहन लिया आ गया हूँ। अभी तो एक आया है, बाकी काम चल रहा है तो बाकी देखते हैं कब कहाँ कैसे आता है। थैंक यू थैंक यू थैंक यू सॉरी सॉरी। I am expecting it to be a lot of fun, very stylish, very glamorous. This is the first time I am attending it, so I am very excited. We will know when we come. No, absolutely not. I am going to sit at home. I am going to spend my Valentine's Day with my nana-nani. Yes. Thank you so much. Thank you. Thank you. I was going to walk by. Hello. Hi. Sorry. She's working hard, poor thing. I'm expecting a glamorous and a stylish evening. Absolutely, my Valentine is going to come and surprise me, so. Huh? Why should I tell you? That's between me and my Valentine. Sorry. Aapka mic. Yes, lot of surprises coming. Wait and watch. 2019 is going to be an exciting year. It's going to be a busy year. मैंने कहा 2019 बहुत busy साल है, तो wait and watch. And yes, I'm excited about the IPL. Thank you. देखो ग्लैमर और स्टाइल मेरी लाइफ में बॉलीवुड की वजह से है,
तो जब फिल्म फेयर जो कि बॉलीवुड का क्वीन फेस्टिवल है, जब वहाँ पे ग्लैमर और स्टाइल होता है तो मैं फुल तैयार होके आती हूँ। सिर्फ 2.5 डेज लगते हैं तैयार होने में, उसके बाद हम आते हैं, फ़ोटो वोटो खिंचवाते हैं और अंदर जाके इट्स अ रियली फन फंक्शन। सो आई थिंक सब एक्साइटेड रहते हैं। मेरी तरफ से तो वैलेंटाइंस डे के लिए बहुत प्लानिंग होती है, लेकिन कोई मिलता ही नहीं है यार। I'm single. Find me. अभी कमिंग ईयर में काफ़ी कुछ आने वाला है, मैं आपको बहुत ही जल्द बताऊंगी। A lot of glitz and glamour, a lot of upping the style quotient, and I think it's always fun to be a part of Style Awards because everybody puts their best foot forward. So I'm looking forward to a nice evening. Kya? I have a Tamil release on 14th, so I'm just hoping that my Valentine's is filled with love from audience. Sorry? Today's hard day, मुझे पता भी नहीं है, बताओ। But I believe that every day is a day that you celebrate love. You don't really need one day to celebrate love. So I'm a believer of that. Thank you. ड्रेस पहन के आई हूँ तो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ और सब लोगों को मिलने के लिए बहुत एक्साइटेड हूँ। क्या बताओ ड्रेस के बारे में, ये कह सकती हूँ कि आपको ये ड्रेस बहुत स्टाइलिश लगी तो मैं बहुत खुश हूँ। और एक्चुअली मैं खाना दबा के आई हूँ इसलिए थोड़ी कॉन्शियस हूँ, लेकिन उसके अलावा मैं बहुत खुश हूँ ये ड्रेस पहन के। ये शाइनी है जो कि मेरी फेवरेट चीज़ है कपड़ों में, तो हाँ मैं बहुत कॉन्फिडेंट फील कर रही हूँ उस ड्रेस में। मैं क्यों करूँ प्लान, बाकी लोगों को करना चाहिए प्लान मेरे लिए वैलेंटाइंस डे के लिए। जिसको भी करना है कर सकता है, आप भी कर सकते हैं प्लान, आप सब दर्शकों भी कर सकते हैं प्लान मेरे लिए, मुझे स्पेशल फील कराइए। थैंक यू। Really? इस एक्टर को हग करने की इच्छा, किसको हग करूं मैं? कायोजी ईरानी, वो बहुत ही क्यूट है तो मुझे उनको हग करने का मन कर रहा है। देखिए मैं आपसे झूठ नहीं बोलना चाहती तो मैं कुछ नहीं बोलूँगी, ठीक है? ठीक है, सॉरी। लड़की से पूछ रहे हैं, ऑफ कोर्स वेरी वेरी एक्साइटेड, इट्स ऑलवेज अ थ्रिलिंग नाइट एंड इट्स ऑलवेज अ ब्यूटीफुल एंड ग्लैमरस नाइट। सो दिस इज अ ब्यूटीफुल गारमेंट जो कि स्वप्निल शिंदे ने बनाया है खासकर मेरे लिए, खासकर, एंड I've been styled by Lipakshi who's fantastic and I love Swapnil's work. If I tell you, how will I get my privacy?
Thank you. Sonia? Hello. कैसे हैं आप? बुला लें यानी, वो तो बोल चुकी है ना मेरे ख्याल से. हमें बुलाया गया अंदर इसलिए, शो शुरू होने वाला है. जी मेरे ख्याल से स्टाइल एक ऐसी चीज़ है जिससे आप कॉन्स्टेंटली इंस्पिरेशन लेते रहते हैं. स्टाइल की सीख कभी रुकती नहीं है, तालीम कभी रुकती नहीं है. सो इट्स आई मीन इट्स ऑलवेज कूल टू टेक इंस्पिरेशन फ्रॉम पीपल. सो आई मीन इट्स नाइस टू हैव अ नाइट. अच्छा सॉरी, आपकी तरफ देखना है. ओके, लुक एट द कैमरा. कौन से कैमरा की तरफ? आई थिंक इट्स ग्रेट दैट वी आर कमिंग टुगेदर एंड सेलिब्रेटिंग स्टाइल एंड पर्सनल स्टाइल. सो या आई मीन आई एम एक्साइटेड. वो तो वैलेंटाइन को पता होगा, आपको कैसे बता दूँ? क्यों आप चाहते हैं? यू वॉन्ट द डोप ऑन वैलेंटाइन? जिस दिन आप मेरे वैलेंटाइन बनेंगे उस दिन आपको पता चलेगा मैं कैसे वैलेंटाइन डे निभाता हूँ. जी जल्द होगा. सॉरी, एक्शन रोमांटिक पूछ रहे हैं. ये सारी डिटेल्स आपको उसके साथ में ही मिल जाएंगी. मैं एक वजह से रुका हुआ हूँ. कायदे से अच्छे से करेंगे अनाउंसमेंट जब करेंगे, लेकिन जल्द. आई कैन टेल यू दैट फॉर श्योर कि जल्द में करूँ. यार ब्यूटीफुल और नॉट ब्यूटीफुल आई डोंट नो. आई हैव ऑलवेज बीन सेव्ड बाय पीपल हु हैव बीन काइंड एनफ टू स्टाइल मी. आज अमनदीप कौर करके देयर इज अ लवली स्टाइलिस्ट हु इज हेल्प मी आउट. बहुत ही लास्ट मिनट में उन्होंने मेरी मदद की विद दिस सूट बिकॉज आई डोंट रियली ओन अ लॉट ऑफ फॉर्मल वेयर. So yeah, I won't be able to tell you what brand it is and stuff because I'm not very good at it. हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं. मेरी तरफ से सारे दर्शकों को a very happy Valentine's Day and have a beautiful sweet day and celebrate it with your loved ones. इंटरव्यू दे रहे हैं यहाँ पर. हेलो, हाउ आर यू? चमकी हो गई. वेरी चमकी आज टुडे. हाँ जी, बहुत ही एक्साइटेड होती हूँ क्योंकि सब दोस्तों से भी मुलाकात हो जाती है एंड इट्स ऑलवेज अ फन इवनिंग. जी एक बहुत ही कंफर्टेबल सूट है इसीलिए मैंने इसको पहना है. कंफर्ट मेरे सबसे ज़्यादा मायने रखता है व्हेन इट कम्स टू ड्रेसिंग अप. और ये है ध्रुव कपूर का डिज़ाइन एंड आई एम रियली हैप्पी टू वेयर इट. स्टाइल बाय मोहित राय. स्पेसिफिक प्लानिंग तब होती है भैया जब कोई लाइफ में हो आपके. जब नहीं होता तो मतलब बड़ी सैड लाइफ होती है, सैड डे होता है. हाँ, सो व्हेन आई फाइंड अ वैलेंटाइन तब मैं प्लानिंग करूँ. आपने आज तक देखा है कहाँ? हाँ नहीं नहीं, आई एम नॉट इन टू पॉलिटिक्स इन एनी वे. बट यस, पूछिए. थैंक यू एंड गुड नाइट. जी Valentine's Day, happy Valentine's Day yeah, to all the guys who are celebrating and to all the single ones like me as well. Quite excited, quite excited. मैं बहुत excited क्योंकि
एक तो जो मैंने कपड़े पहने और जो लोगों ने कपड़े पहने काफ़ी फैशनेबल लग रहा है, बिल्कुल डिफरेंट। और फिल्म फेयर का जो अवार्ड सेरेमनीज होती है वो हमेशा संगीन होती है। इनफैक्ट बहुत सारे खूबसूरत चेहरे, बहुत सारे लोग और बहुत सारे ऐसे दोस्त मिलते हैं यहाँ पर, जहाँ पर अच्छी अच्छी बातें होती है। एंड गुड टाइम, गुड शो, सो एक्साइटेड। मैं शूट कर रहा हूँ यार, तो मेरा वैलेंटाइन, मेरी असली वैलेंटाइन जो कि कैमरा है उनके साथ ही होगा। सो थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। सॉरी, कितनी एक्साइटेड हूँ मैं, ये एक्साइटमेंट दिख रहा है आपको मेरे चेहरे पे, बहुत दिख रहा है ना, इतना ही एक्साइटेड हूँ मैं। ओके, थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग मी ब्यूटिफुल। I deeply appreciate it. I do think I am beautiful today. Taking her to Kochi, I invited 30,000 people. Woo-hoo. It's romantic, right? Why not? Kochi people. I'm performing there, but I think the best thing about Valentine's Day is just being together with somebody you love. So it's great. I have two Hindi films this year, two South films this year, and a TV show. So it's going to be a very busy year. I'm very excited. I'm right in the middle of shooting my first South film called Rangila, and I came home just for this. Thank you. It's a beautiful gown, and the designer's name is. It is. Oh my gosh! Hold on, I gotta look at it. Yeah, Corsivo. I'm going to look it up because I totally forgot.
I'm gonna tell you. I'm gonna tell you right now. I'm so bad. It's Kutya and Mary. For Mary from Corsica. Yeah, I'm like, see you later. They always do this award really well. So, looking forward to all the fashion. Thank you. It's by Shreya. So, I'm just loving the happy vibe that it has. The pretty frills. Love it. I think I'm shooting on Valentine's Day, and I love shooting on Valentine's Day. Nothing, no, nothing, nothing is happening. So Houseful ki shooting khatam ho gayi hai, and very soon announcements to come on for more Hindi films. Thank you.